आज हम आपको बताते हैं बच्चों की खांसी के लिए सबसे बढ़िया सिरप, सबसे बेस्ट सिरप कौन सा होता है। आपने डॉक्टर को दिखा ली फिर भी आराम नहीं पड़ रहा, आपका बच्चा बार बार खांसता है, उसमें आप कौन सा सिरप दे सकते हैं? उसमें आप टोरेक्स जूनियर सिरप बच्चों को दे सकते हैं। टोरेक्स जूनियर सिरप बच्चों की खांसी के लिए, बच्चों को खांसी कैसी हो उसमें आप अपने बच्चों को टोरेक्स जूनियर सिरप को दे सकते हैं। ये खांसी के लिए सबसे बढ़िया, सबसे अच्छा सिरप होता है। ये आपको मार्केट में डॉक्टर के पास एंड मेडिकल स्टोर के पास आसानी से मिल जाएगा। इसको देने का तरीका यह है कि अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास जाइए और डॉक्टर को बताइए आपका बच्चा कितने मंथ का है, कितने साल का है। डॉक्टर आपके बच्चे के हिसाब से जितनी डोज बताता है, लेने का तरीका जैसे बताता है, उस हिसाब से अपने बच्चे को आप टोरेक्स जूनियर सिरप को दीजिए और बिगड़ डॉक्टर सलाह के आप टोरेक्स जूनियर सिरप को बच्चे को ना दें।